नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने स्मार्टफ़ोन के स्पीकर को कैसे क्लीन करें। दोस्तों, हम जब नया स्मार्टफ़ोन लेने जाते हैं तो उसकी आवाज़ बहुत तेज़ आती है और समय के साथ स्मार्टफ़ोन यूज़ करते करते उसके स्पीकर की आवाज़ धीरे हो जाती है। तो दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि समय के साथ साथ हमारे स्पीकर के अंदर डस्ट इकट्ठी होती रहती है और वो मॉइस्चर के कारण गीली होकर स्पीकर पर चिपक जाती है। तो इसी प्रॉब्लम को आज हम ठीक करने की कोशिश करेंगे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने स्मार्टफोन की सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद आपको इस ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। इसमें जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा थोड़ा और इधर ऑप्शन दिखेगा आपको साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट्स का। इस पर क्लिक कर दीजिए और इधर आपको इक्वलाइज़र का ऑप्शन मिलेगा। ये नॉर्मल पे सेट हो रखा होगा तो इसे आपको सिंपली कस्टम पे सिलेक्ट कर देना है और बैक जाने के बाद एडवांस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए और इधर बेसिक का ऑप्शन शो होगा आपके पास और इधर जितनी भी आपको बार दिख रही हैं इन सबको ऊपर कर दीजिए। इन सबको ऊपर करने के बाद आपकी जो स्पीकर की आवाज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगी पहले से। और इधर आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा एडेप्ट साउंड का, इस पर क्लिक कर दीजिए और इधर सबसे नीचे वाले ऑप्शन पे कर दीजिए ओवर 60 ईयर ओल्ड। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बैक आना है और अपना यूट्यूब ओपन करना है। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको इसमें डालना है स्पीकर क्लीनिंग साउंड। स्पीकर क्लीनिंग साउंड डालने के बाद सर्च कर दीजिए और इधर जो पहली वीडियो दिखेगी आपको इसे ऑन कर दीजिए। इस वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा। इस वीडियो में जो है बहुत ज़्यादा हाई फ्रिक्वेंसी की आवाज़ निकलती है जिससे कि आपके स्पीकर पे प्रेशर पड़ता है और उसकी डस्ट जो है सॉफ्ट हो जाती है और बाहर आ जाती है स्पीकर से। आवाज़ अपने फ़ोन की फुल करके इस वीडियो को चलाना है। इसमें स्टार्टिंग में स्लो आवाज़ आएगी और लास्ट तक बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ बजेगी। दोस्तों, इससे आपके स्पीकर के जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा जिससे कि डस्ट सॉफ्ट हो जाएगी और स्पीकर से बाहर आने की कोशिश करेगी। तो इस वीडियो को आपको पूरा चलाना है। इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और फिर आपको अपने स्पीकर पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट महसूस होगा। आपके स्पीकर की आवाज़ पहले से बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। तो दोस्तों, इन दोनों ट्रिक्स को फॉलो करके आप अपने स्पीकर की आवाज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं पहले से बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।